आज हमारे पास है दो बड़ी मशीनों के छोटे भाई। ये है कूलर का और ये है सिलाई मशीन का। लेकिन क्या ये काम करने में उतना दम रखते हैं? चलिए देखते हैं। सबसे पहले मैंने इस सिलाई मशीन में डाले ये 4 सेल और इसकी चक्री घुमा के सुई को किया एडजस्ट और अब मैंने ये वाला बटन दबाई की सिलाई स्टार्ट। अरे वाह, इसने तो रुमाल का थैला बना दिया। अरे सिलाई है कि क्या है? ये तो बिल्कुल यूजलेस गैजेट निकला। और अगला है ये कूलर जो 3 सेल डालने के बाद हवा से बातें करने लगता है। फिर इसकी ट्रेक इसका अगर हमने इसमें डाली थोड़ी बर्फ और थोड़ा सा फ्रेगनेंस, यार इसका बटन दबा के तो मुझे मजा आ गया। तुम हुस्न परी तुम जाने और आपको दबा के मजा आ जाएगा।